हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम समझेंगे एक ऐसी वेबसाइट के बारे में जिससे अगर आप टाइपिंग प्रैक्टिस करेंगे तो आपका जैसा आपके एसएससी में एग्जाम आएगा ना टाइपिंग का, सेम उसी फॉर्मेट में उस वेबसाइट पे आपका टाइपिंग प्रैक्टिस होती है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि जैसे आपके एसएससी एरर कैलकुलेट करती है, सेम उसी फॉर्मेट में इस वेबसाइट पे भी आपका टाइपिंग टेस्ट का एरर कैलकुलेट होती है। तो आज की वीडियो में मैं उसी साइट के बारे में बताऊंगा आपको, और आपको इन डेप्थ में बताऊंगा कि कैसे आपको टाइपिंग टेस्ट उस पर अटेम्प्ट करना है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। और अगर वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर करिएगा उन लोगों में जो एसएससी सीएचएसएल 2021 के लिए टाइपिंग के लिए प्रैक्टिस कर रहे हैं। अब सबसे पहले आपको खोलना है गूगल और उस पर टाइप करना है टाइपिंग बाबा। जी हाँ, टाइपिंग बाबा है वेबसाइट का नाम, जिसमें अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे टाइपिंग बाबा इंडियाज लीडिंग टाइपिंग वेबसाइट, तो आपको कुछ इस प्रकार का टाइपिंग बाबा का एक वेबसाइट खुल जाएगी और आपको क्लिक करना है टाइपिंग टेस्ट पे। और जब आप टाइपिंग टेस्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार का हिंदी टाइपिंग टेस्ट, हिंदी टाइपिंग 4, हिंदी टाइपिंग टेस्ट मंगल, मराठी टाइपिंग टेस्ट, पंजाबी टाइपिंग टेस्ट, इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट। इस वीडियो में मैं आपको इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट पे क्लिक करके दिखाऊंगा कि कैसे आपको इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट का पेपर अटेम्प्ट करना है। और अगर आप हिंदी टाइपिंग के लिए एसएससी सीएचएसएल 2021 में दे रहे हैं तो आप हिंदी टाइपिंग टेस्ट मंगल फॉन्ट में क्लिक कर सकते हैं। लेकिन आज की वीडियो में हम समझेंगे कि इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट आपको कैसे अटेम्प्ट करना है इस वेबसाइट पे। अब आप इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार का डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा, जिसमें सबसे ऊपर लिखा है एंटर योर नेम। आप अपना नाम डालिए, फिर उसके बाद सेलेक्ट टेस्ट टाइम, मतलब कितने टाइम का। इसमें कई फॉर्मेट हैं जो कि मैं आपको आगे बताता हूं, बट अभी डिस्कस करते हैं और क्या क्या चीजें हैं। सेलेक्ट पैराग्राफ। अब सेलेक्ट पैराग्राफ में आप चाहे डिफॉल्ट डाल सकते हैं और कस्टम भी डाल सकते हैं। कस्टम मतलब क्या है, जो प्रीवियस ईयर एसएससी सीएचएसएल 2020 में या फिर 19 में या फिर 18 में जो पैराग्राफ आए हैं, आप सिर्फ उसी का कॉपी करके इस पे अगर फॉर्मेट कर देंगे तो आपको सेम वही, जी हाँ, एकदम एग्जाम जो प्रीवियस ईयर में आप वही प्रैक्टिस कर सकते हैं टाइपिंग पैसेज में। आगे चलिए और मैं आपको बताता हूँ कि वो वाला आपको कैसे करना है। बट अभी के लिए अगर आपके पास आप वैसे नहीं करना चाहते तो आप डिफॉल्ट भी कर दीजिए। डिफॉल्ट में इनका जो सेलेक्टेड है टाइपिंग पैसेज वो आएगा। फिर उसके बाद आपको करना है सेलेक्ट वर्ड लिमिट। आप वर्ड लिमिट चाहे तो 35 वर्ड्स पर मिनट, 350 वर्ड्स पर मिनट कर सकते हैं। मतलब क्या है, 10 मिनट में 350 वर्ड। आप चाहे कर सकते हैं 10 मिनट में 500 वर्ड। मतलब क्या है कि जैसे आपको पता है कि 3 टाइपिंग टेस्ट होने, एक 27 वर्ड्स पर मिनट की टाइपिंग टेस्ट होनी है, एक 35 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग टेस्ट होनी और एक 50 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग टेस्ट होनी है। तो आप जैसे आपका प्रायोरिटी है या फिर आप जिसके लिए प्रैक्टिस करने चाहते हैं, आप उसमें इतने नंबर ऑफ वर्ड्स डालिए और आपको सेम ये वेबसाइट आपको वैसा ही आपको शो करके दिखाएगी। बट अभी के लिए हम इसमें डालेंगे 350 वर्ड्स पर मिनट, सॉरी 35 वर्ड्स पर मिनट। और उसके बाद आप इसमें करिए बैक स्पेस इनेबल। बैक स्पेस इनेबल क्यों? क्योंकि एसएससी का जब टाइपिंग टेस्ट होगा आपका बैक स्पेस भी इनेबल होगा और आपका क्या है, आप एन नंबर ऑफ टाइम बैक स्पेस अपना दबा सकते हैं। जी हाँ, कई बार लोग पूछ रहे हैं कि क्या हम बैक स्पेस उसमें इनेबल है, तो मैं आपको बता दूं, जी हाँ, बैक स्पेस इनेबल होगा। टाइपिंग टेस्ट होगा कंप्यूटर स्क्रीन पे और आपको, अगर आपका तीनों लिस्ट में नाम है तो आपके 3 टाइपिंग टेस्ट होंगे, जो कि होंगे एक 35 वर्ड्स पर मिनट का, एक 27 वर्ड्स पर मिनट का और एक 50 वर्ड्स पर मिनट का। टाइमिंग अपने अकॉर्डिंग आपकी वेरी करेगी, एक 15 मिनट का होगा, एक 10 मिनट का होगा। बट अभी के लिए मैं आपको इसमें 35 वर्ड्स पर मिनट की दिखाऊंगा। जब आपने इसको इनेबल कर दिया होगा तो आप स्टार्ट इन एग्जाम मोड इस पर क्लिक करेंगे और ये है नंबर ऑफ मिनट। जी हाँ, कि आप 5 मिनट के लिए करना चाहते हैं, 10 मिनट के लिए करना चाहते हैं, 15 मिनट के लिए, 20 मिनट के लिए, आप अपने अकॉर्डिंग इस पर क्लिक करिए। और फिर इसके बाद आप अपना ये वर्ड आप मैंने इसमें डाल दिया 350 का और इनेबल भी कर दिया सेट वर्ड लिमिट। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं और उसके बाद क्या करना है आपको, आपका कुछ इस प्रकार का जो है एग्जाम मोड में टाइपिंग पैसेज चालू हो जाएगा, जिसमें ऊपर होगा आपका टाइपिंग पैसेज और नीचे आपको टाइप करना होगा। जी हाँ, ऐसा ही एग्जैक्ट आता है आपका एसएससी सीएचएसएल 2021 में, जिसमें आपका स्क्रीन पे एक तरफ तो टाइपिंग पैसेज लिखा होगा और एक तरफ आपका नीचे लिखा होगा, आपको खुद से टाइप करना। और जैसा ही एग्जैक्ट लिखा है सेम एग्जैक्ट वैसा ही आपको टाइप करना है।
और कई लोग पूछ रहे हैं क्या एंड में हमें खुद से सबमिट करना होगा, तो नहीं, वो ऑटो सबमिट हो जाएगा और अपने आप टाइमर चलता रहेगा। और एक और इम्पॉर्टेंट बातें हैं जो मैं आपको बता देता हूं कि जो टाइपिंग पैसेज होगा वो आपका 1750, जी हाँ 35 वर्ड्स पर मिनट में अगर आप टाइप करेंगे तो 1750 कैरेक्टर्स होंगे आपके, जिसको आपको टाइप करना होगा। और अगर आपने सपोज उसको 8 मिनट या फिर 7 मिनट में अगर टाइप कर दिया तो आपको वापस से टाइप नहीं करना। आपका जो रेस्ट टाइम होगा, जैसे आपने सपोज 7 मिनट में टाइप कर दिया, नेक्स्ट 3 मिनट्स आप उसको अपने एरो वाले, मतलब एरो वाले कर्सर से आप उसको पहुंचाइए और जो करेक्शन होगी वो कर लीजिए। आप वापस से रिपीट मत करिएगा टाइपिंग पैसेज को पूरा दोबारा से टाइप करने के। आपकी जो करेक्शंस होंगी छोटी मोटी आपको जो नजर आ रही होंगी, आप उसको सेम करेक्ट कर लीजिए उस रेस्ट ऑफ द टाइम में। ये तो हो गया आपका कि क्या हम पूरा टाइपिंग पैसेज। अब एक दो लोग और भी कुछ पूछ रहे हैं, वो पूछ रहे हैं कि क्या हमें एडिशनल टाइम मिलेगा प्रैक्टिस करने के लिए। तो हाँ, आपको मिलेगा एक्स्ट्रा टाइम जो होगा आपका 10 मिनट। 10 मिनट मतलब एग्जाम से पहले आपका मॉक टेस्ट टाइप में होगा, जिसमें आपको 10 मिनट अपना कीबोर्ड से एक्लिमेटाइज होने का टाइम पीरियड मिलेगा और आप उस टाइम पीरियड में अपनी सारी कीज चेक कर सकते हैं। और जो मॉक टेस्ट में पैराग्राफ मिलेगा वो डिफरेंट होगा एज कंपेयर टू एक्चुअल एग्जाम। तो उस टाइम में अगर आपको कोई भी एक सिंगल की भी एन मतलब आयोटा ऑफ भी मिस्टेक लगती है कि इस कीबोर्ड में ये प्रॉब्लम है, आप उस टाइम एग्जामिनर से बोल के अपना कीबोर्ड चेंज करवा लीजिएगा। क्योंकि अगर विद इन टाइम पीरियड अगर आप चाहेंगे कि चेंज करवा लें तो वो नहीं होगा। इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी, उस जो एडिशनल मॉक टेस्ट में आपका 10 मिनट का टाइम होगा उसमें अपना हर हालत में कुछ भी करके अपना कीबोर्ड चेंज करवाइएगा। और अगर सही है तो आप शुरू कर सकते हैं अपने एक्चुअल टेस्ट के लिए। तो मतलब हमने अभी अभी क्या डिस्कस किया, हमने डिस्कस किया कि स्क्रीन पे होगा आपका टाइपिंग टेस्ट, बैक स्पेस अलाउड होगा एन नंबर ऑफ टाइम्स, और उसके बाद आपका क्या है, आपको एक 10 मिनट का एक्स्ट्रा मॉक टेस्ट देने का टाइम मिलेगा। और उसके बाद 3 होंगे टाइपिंग टेस्ट, 27, 35 और आपका 50 में। लेकिन ये उनके लिए है जिनका जो लिस्ट 3 जो इशू हुई है एसएससी की तरफ से, उन तीनों में नाम है। जिनका अगर एक लिस्ट में है तो उनको 35 ही देना है, जिनका 2 है उनका 35 और 27 देना है। तो गाइज ये तो बात हो गई टाइपिंग की, किस सॉफ्टवेयर से प्रैक्टिस करें जिससे हम अच्छे से, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको कहीं इंस्टॉल कुछ नहीं करना, आपको ऑनलाइन जाके सिर्फ कंप्यूटर से टाइप करना। और एक और चीज, ये मोबाइल ऐप भी इनकी अवेलेबल है, आप मोबाइल ऐप भी जाके डाउनलोड कर सकते हैं और कीबोर्ड से कनेक्ट करके इस टाइपिंग पैसेज को कर सकते हैं। और ये है इनका नेट स्पीड कैलकुलेट करने का तरीका, जो कि एग्जैक्टली सेम है एसएससी का। जी हाँ, एसएससी का भी एग्जैक्टली सेम फॉर्मूला से एसएससी आपके एरर्स कैलकुलेट करेगी। तो क्यों ना हम उसी से प्रैक्टिस करें जिससे एसएससी पूछती है। क्योंकि वो कहते हैं ना, आप जितना टफ प्रैक्टिस करेंगे आपके लिए उतना ही आसान होगा एग्जाम में पेपर देना। तो गाइज अगर आपको मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसे ही कंटेंट के लिए, जिसमें मैं आपको कोशिश करता हूं कि हर एक वीडियो मेरी इन्फॉर्मेटिव हो और आपकी एसएससी सीएचएसएल 2021 में प्रिपरेशन करने में बहुत हेल्पफुल हो। ये था आज का वीडियो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।